तो गाइस केबीसी तो हमने बहुत देखा है और केबीसी जैसा ज्ञान भरा कार्यक्रम जब हम देखते हैं तो एक अलग ही मजा आता है। लेकिन सोचिए ये क्या हमें वैसा ही केबीसी वाला गेम मिल जाए जिसमें सब कुछ हो, अमिताभ सर की आवाज, साउंड इफेक्ट्स और भी बहुत कुछ, तो कैसा होगा? जी हाँ बिल्कुल, मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे केबीसी गेम जिसमें वो सब है जो केबीसी के प्रोग्राम में होता है। लाइफ लाइन भी, साउंड इफेक्ट्स भी, नए नए क्वेश्चंस भी और भी बहुत कुछ। तो कौन सा है वो गेम जानेंगे इसी वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स आपके लिए अबाउट पेज में अवेलेबल हैं, वहाँ से आप जरूर ज्वाइन करें। सोशल मीडिया पर भी फॉलो करें। चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलेंगे केबीसी अनलिमिटेड क्विज़ एप्लीकेशन में और देखेंगे कि किस तरीके से हम इस एप्लीकेशन में क्विज़ खेलकर एकदम असली वाला केबीसी का आनंद ले सकते हैं। चलिए ऐप को ओपन करते हैं। तो ओपन करेंगे इसे, ये लैंडस्केप मोड में ओपन होगा, तो करेंगे ओपन। तो ओपन करते ही हमें कुछ ऑप्शन मिलते हैं। प्ले, GBJJ जियो, आई थिंक ये जियो जैकपॉट है कुछ, तो ये काम का नहीं है। ऐसे स्कोर चेक कर सकते हैं, अचीवमेंट देख सकते हैं, सेटिंग्स देख सकते हैं। तो सेटिंग्स, अचीवमेंट और हाई स्कोर में फ़िलहाल कुछ भी नहीं है जिस बदलने की ज़रूरत पड़े, तो मैं सीधे आपको गेम प्ले करके दिखाऊंगा। प्ले पे क्लिक करेंगे, हमें आवाज़ आएगी अमिताभ जी की, लेकिन पहले मैं आवाज़ कम कर लेता हूँ ताकि मैं आपको सारे ऑप्शंस प्रॉपर्ली सुना पाऊँ। चलिए प्ले करेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन आ चुका है हमारे सामने, लेकिन आवाज़ कम है। तो जैसे ही स्वाइप करेंगे सबसे पहले लाइफ लाइन स्टार्ट हो जाती है 50-50, ऑडियंस पोल, फोन और फ्लिप द क्वेश्चन। ये पपलू एक और लाइफ लाइन है जो किसी भी लाइफ लाइन को एक बार फिर से दोबारा जीवित कर देती है। रावण के अनुसार, रामायण के अनुसार इनमें से कोई देवता या दानव नहीं मार सकता किसे। कुंभकर्ण, बाली, आई थिंक बाली इज द राइट आंसर। तो मैं अगर आवाज़ तेज करूँगा, क्लिक करेंगे बाली पर। ओह शिट, देख लीजिए दोस्तों, बेइज्जती हो गई। शायद क्वेश्चन को समझ नहीं पाया मैं या गलत आंसर। चलिए एक बार फिर से रीस्टार्ट करेंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ सारे क्वेश्चंस इंग्लिश में आते हैं। मनमोहन सिंह के इंटायर करियर में उनकी कौन सी मतलब उन्होंने कौन सी पोजीशन प्राप्त नहीं की। गाइस नॉलेज नहीं है, तुक्का मारता हूँ। ओहो, चलिए सही आंसर। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या है। आप कोकोनट को राइस के साथ क्या कॉल करेंगे?
चावल, मसाला, नारियल चावल, तो नारियल चावल ही बुलाएंगे हम। बिल्कुल सही उत्तर है आपका। तीसरा प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। तो अगला प्रश्न देखेंगे। इनमें से कौन किस प्रकार के एनिमल्स डायनोसॉर कहलाते हैं? रेप्टाइल्स, मैमल्स। चलिए इसमें लाइफलाइन लेते हैं। कौन सी? ऑडियंस पोल। क्लिक करेंगे। वोटिंग मीटर ऑडियंस के हाथ में। चलिए देखते हैं क्या हुआ रिजल्ट। तो ए को 80%, बी को इस तरीके से ऑप्शन है, तो मेरे हिसाब से ए होना चाहिए। ऑडियंस के साथ जाएंगे। जनता सही होती हुई। 40,000 रुपए। चौथा प्रश्न स्क्रीन के गाइस ये रुपए आपको नहीं मिलते, ये सिर्फ गेम की रोचकता बनाने के लिए है। क्वेश्चन इनमें से क्षेत्रफल के हिसाब से लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी कौन सी है? तो एक और लाइफ लाइन लेते हैं। फोन योर फ्रेंड लेते हैं। अपने फ्रेंड को फोन करेंगे। फ्रेंड टाइप कर रहा है आंसर। चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। ये ऑडियंस पोल का रिजल्ट है। पुडुचेरी कह रहा है मेरा फ्रेंड, मतलब मेरा फ्रेंड नहीं, मतलब गेम वाला फ्रेंड। तो चलिए क्लिक करेंगे। तो गाइज देखिए मेरे फ्रेंड ने मुझे गलत करवा दिया। और हाँ, जो इस क्वेश्चन में 80% 0% वो ऑप्शन आए थे, तो वो ऑप्शन हटते नहीं है। ऑडियंस पोल वाली लाइफलाइन वाले जो ऑप्शंस थे, ऑप्शन हटते नहीं है। ये बग है एक तरीके का। मुझे लगता है फ्यूचर में फिक्स कर दिया जाना चाहिए। तो इस तरीके से आप एक रियलिस्टिक साउंड इफेक्ट वाला गेम खेल सकते हैं और आनंद ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स आपके लिए अबाउट पेज में अवेलेबल हैं, उन्हें ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।